ये पानी देख सकते हैं कितना नदी भरा हुआ है बिल्कुल। ये देखिए इधर भी पूरा फुल है एकदम। ये महाराष्ट्र का हाल है और ये बीच जो है बिल्कुल डूबा हुआ है, थोड़ा सा पानी दिख रहा है इसमें एकदम। देखिए कितना डेंजर दृश्य है अभी ये देखने को मिल रहा है। ये महाराष्ट्र का हाल है, जगह जगह बारिश के कारण इतना ना बारिश लगातार हो रहा है, ये जल जमाव जो है